नमस्कार दोस्तों, मौसम की ताजा खबरों में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी अभी बड़ी खबर लेकर के आ रही राजस्थान मौसम विभाग भारतीय मौसम विभाग के अनुसार ये मौसम में बहुत ही बदलाव आ चुका है। अब राजस्थान का मानसून है जो बहुत ही कमजोर स्थिति में बने हुए हैं। लेकिन दोस्तों बात करें 27 अगस्त की जो स्थिति बनी हुई है, संपूर्ण राजस्थान में ही ग्रीन जोन दे रखा है, यानी मौसम बिल्कुल साफ रहने वाले, तेज धूप कड़ा हुआ बेहद ही तापमान रहने की संभावना बनी हुई है। तो बात कर लेते हैं दोस्तों, पूर्वी जिलों में हल्की मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। दोपहर बाद स्थिति में बदलाव भी आ सकता है। तो बात करते हैं दोस्तों मौसम विभाग के मुताबिक कि बंगाल की खाड़ी में जो निचले दबाव का क्षेत्र बन रहा है, जिससे मानसून है जो जल्दी सक्रिय होने वाले हैं और मानसूनी बारिश देखने को मिलेगी। तो बात कर लेते हैं दोस्तों इंडियन मेट्रो डिपार्टमेंट के अनुसार किस प्रकार मौसम रहने वाला है और किन किन जिलों में वार्निंग दे रखी है। तो जान लेते हैं जिले बाय जिले। इससे पहले आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, इंडियन मेट्रो डिपार्टमेंट के अनुसार जान लेते हैं कि पश्चिमी राजस्थान में कब तक मानसूनी बारिश देखने को मिलेगी और कब मानसून है जो सक्रिय होने वाला है राजस्थान में। कर लेते हैं इंडियन मेट्रो डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जानेंगे जिले बाय जिले की मौसम है जो किस प्रकार बना हुआ है और किन किन जिलों में वार्निंग दे रखी है, यानी मौसम में बदलाव है या नहीं। तो जान लेते हैं दोस्तों 27 अगस्त की जो स्थिति बनी हुई है किस प्रकार बनी हुई है। तो जान लेते हैं दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार। तो दोस्तों 27 अगस्त को संपूर्ण राजस्थान में ही ग्रीन जोन दे रखा है, यानी मौसम बिल्कुल साफ रहने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि ग्रीन जोन दे रखा है। लेकिन दोस्तों बात करें इधर से मध्य प्रदेश से सटे हुए जिले, दोस्तों इन जिलों में हल्की मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। जबकि दोस्तों बात करें पूर्वी जिलों की, तो पूर्वी जिलों में दोस्तों इधर से झुंझुनू, सीकर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर और दौसा, इन जिलों में हल्की बूंदाबांद देखने को मिल सकती है। जबकि बाराकोटा, बूंदी, झालावाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, सुरुई, राजसमंद, पाली, उदयपुर, इन जिलों में दोस्तों दोपहर बाद स्थिति में बदलाव भी आ सकता है और हल्की मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। मौसम बिल्कुल साफ रहने वाले दोस्तों, सुबह से और दोपहर बाद स्थिति में बदलाव भी आ सकता है। तो जान लेते हैं दोस्तों पश्चिम राजस्थान में बिल्कुल मौसम साफ रहने वाले, यानी हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, इधर से चूरू और नागौर और बीकानेर, इन जिलों में मौसम है जो बिल्कुल साफ रहने वाले, तेज धूप कड़क व बेहद ही तापमान रहने की संभावना बनी हुई है, यानी तापमान है दोस्तों 35 सेल्सियस डिग्री रहने की संभावना बनी हुई है। जबकि बात करें दोस्तों इधर जैसलमेर, बाड़मेर, जालौर, जोधपुर आदि जिले, दोस्तों इन जिलों में मौसम बिल्कुल साफ रहेंगे, निम्न व मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है।